किले की सिर्फ कुछ मूर्तियाँ बची पुरानी है, देखो आप, जो कि ऐसे ही पड़ी हुई वीरान पड़ी हुई है। क्योंकि यहाँ पर सरकार को भी पता नहीं कि यहाँ पर भी एक किला है। किले का मैं क्या बोल रहा हूँ गाइस, 40% भाग पूरा ही विलुप्त हो चुका है, सिर्फ 60% कुछ भाग बचा हुआ है। देखो आप, एक तो ये महल बचा है, उसके अंदर छोटे छोटे घर है जो कि भी दिखेंगे नहीं, इतनी झाड़ियाँ हो रखी है तो कुछ दिखाई नहीं देगा। बाकी यहाँ पर एक मंदिर भी है, पूरा काफ़ी टाइम पुराना है। देखो अंदर जाने में डर लग रहा है इस मंदिर के। बाकी आपको अंदर चल के दिखाई देता हूँ मैं। ये देखो, ये पुरानी मूर्तियाँ लगी हुई, उसकी पुरानी मूर्तियाँ। इधर भी एक साइड पे मूर्ति लगी हुई है। बाकी अंदर ही देखो आप, खुदाई करी की अंदर। ये क्या है, लाल कपड़ा है अंदर, देखो लाल कपड़े, और पूजा पाठ करी कुल मिला के अंदर। बाकी अगर मैं इसके पीछे से बताऊँ इस मंदिर की, तो इतना बड़ा चारा देखो, घास इतनी बड़ी हो रखी है ना यहाँ पर।